अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियो के अपडेट आपको रेगुलर मिलती रहे। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग फ्रॉम पू। कैसे हो आप लोग? आई होप बढ़िया होंगे। और जो आज है डे 7 है हमारा, और आज हमको जाना है चंडीगढ़ तक। अगर मौसम ने साथ दिया तो हम चंडीगढ़ लगा देंगे गाड़ी, बट लग नहीं रहा कि मौसम हमारा साथ देगा बिल्कुल, क्योंकि मौसम इस समय बहुत ख़राब है। माउंटेन्स पर स्नोफॉल हो रही है हैवी वाली। तो फ्रेंड्स, देखा जाएगा कि हम लोग कहाँ तक पहुँचते हैं, बट कोशिश हम लोगों की पूरी है कि आज हम चंडीगढ़ पहुँच जाएं, क्योंकि कल हमें आगरा पहुँचना है किसी भी हालत में। व्यू का एंजॉय करिए और मैं चलाता हूँ गाड़ी, और मिलते हैं आपको आगे कहीं। तो भाइयों भाई, ये आ गया है एक ऑफ रोड। और इन बीआरओ वालों को देखो भाई, इनको सलूट है भाई। इतनी ठंड में ये लोग यहाँ काम कर रहे हैं और इन रोड को मेंटेन करके रख रहे हैं। ये पूरा रोड दोबारा से बनना है शायद, अगर हो सके तो दोबारा ही बनेगा ये रोड, क्योंकि इसकी कंडीशन बहुत ख़राब है। पहले स्पीति के रोड इतने बेटर नहीं थे जितने कि अब हैं, और अब आ गया है प्लेन रोड। तो हम भगाते हैं गाड़ी आगे को और मिलते हैं आपको कहीं और। रोड देखकर तो लगता है जैसे कि फ़िलहाल में जल्दी में ही ये रोड बिहार ने तैयार की है, और रोड ठीक ठाक तैयार कर दी बिहार ने। और यहाँ जो बिहार है ना, वो काफ़ी स्पीड में काम करता है। आपको बता दूँ कि और ऐसे जो बम्प्स आते हैं इनसे थोड़ा बच के चलिएगा, वरना आपके सस्पेंसन जो है वो ख़राब हो सकता है, गाड़ी का शॉकर वगैरह भी ख़राब हो सकते हैं। तो इन गड्ढों से थोड़ा संभल के चलिए और सेफ चलिए। और भाई ये फिर आ गया ऑफ रोड एक, और अब आराम से चलेंगे यहाँ, थोड़ा सा देख दाख के, ताकि उधर से कोई व्हीकल आए तो पता लग जाए। और भाई ये नज़ारा देखिए, सामने के ऊपर कितनी फॉग जमी है। यहाँ से तो थोड़ा आराम से निकालेंगे गाड़ी, इजीली निकाल लेंगे। निकल गई इजीली। और इन रेत पे स्पेशली ध्यान रखिएगा, आगे की ब्रेक ना दबाएं, वरना आप हो सकते हैं लपालेट, और आ सकती है आपको, लग सकती है आपको चोट। तो यहाँ से निकाल लें हम साइड से आराम से गाड़ी को। और भाई जो ऊपर के नज़ारे हैं ना भाई, अल्टीमेट है यार, अल्टीमेट। और ये आ गया एक छोटा सा पुल, तो इसको करते हैं हम क्रॉस और बढ़ते हैं आगे की तरफ। और ये खड़ी जेसीबी, यहाँ से हम लेफ़्ट लेंगे और निकलेंगे सीधा चंडीगढ़ के लिए। और भाई ये रोड ऐसे ही चलती रहेंगे। और स्पीति का एक अलग ही नज़ारा है, क्योंकि यहाँ जो माउंटेन्स हैं वो अलग अलग कलर के आपको दिखेंगे, डिफरेंट ही कलर दिखेगा उनमें। कोई भूरा तो कोई ब्लैक, कोई कुछ कलर का, कोई कुछ कलर का। तो यहाँ हर तरह के माउंटेन आपको दिखेंगे। भाई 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 फिर आ गया ये ऑफ रोड, आई एकदम अल्टीमेट है भाई, अल्टीमेट। ये और ये इम्पॉसिबल राइड्स चलते हुए और अपनी जानों को निकाल लेंगे हम उधर। और भाई ऑफ रोड के तो मज़े चल रहे हैं यहाँ तो। ये उछली गाड़ी, और ये हमने पार कर लिया पूरा ऑफ रोड का पैच। और ऐसे ही ऑफ रोड बहुत दिखेंगे आपको वीडियो में। जिन लोगों ने भाई सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दो। और नीचे मेरी इंस्टाग्राम आईडी आ रही होगी, उससे मुझे फॉलो कर देना मेरी लाइव अपडेट जानने के लिए। और हम बढ़ते हैं आगे की ओर। चलो मंजिल को, जो तू भूलोट जो घर को तेरा। भाई एक फॉल हो गया है, क्योंकि जो ना
किंगल से नारकंडा वाला रास्ता है, नारकंडा कुफरी पूरा बंद है, क्योंकि वहाँ इतनी हैवी स्नोफॉल हुई है ना कि पूरा रोड ब्लॉक पड़ा है और 4 से 5 बार फुट तक बर्फ़ है, वहाँ गाड़ियाँ फंसी हुई हैं। तो हम लोगों ने एक छोटा सा, बस वाले ने बताया था हम लोगों को, हमने पूछा था बस वाले से, तो उन्होंने बताया ये वाया सुन्नी होके कोई रास्ता गया है, सुन्नी धामी अकरी होके धर्मशाला निकलता है ये रास्ता। तो हमने ये रास्ता निकाल लिया है। और भाई बारिश जो हो रही है ना, वो लगातार बारिश हो रही है और इतनी हैवी बारिश हो रही है कि रुकने का नाम नहीं ले रही है बारिश, और हम पूरे भीग चुके हैं। तो हमने रेल लाइनर वगैरह पहन लिए हैं हमने, तो हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। और ये रोड काफ़ी छोटा है और बीच बीच में तो ऐसे रोड्स हैं कि हम कुछ बता नहीं सकते कि इन रोड पे क्या है। इतना ख़राब रोड है ये भाई, इतना ख़राब है कहीं कहीं तो कि भाई बेकार है इस रोड पर आना। और देखते हैं हम कितने टाइम में हम चंडीगढ़ लगते हैं यहाँ से। और अभी तो चलते हैं आगे। और बारिश भाई रुकने का नाम नहीं है, 3 से 4 घंटे हो गए हम बारिश में ही बाइक को चला रहे हैं कंटिन्यू, क्योंकि हमने रामपुर भी बारिश में ही क्रॉस करा। रामपुर के आगे हम किंगल आए, किंगल में बताया, एक बस वाले ने बताया कि आगे रास्ता पूरा ब्लॉक है, आप वाया सुन्नी होके जाओ। तो हम इस रास्ते से जा रहे हैं सुन्नी, और देखते हैं अभी सुन्नी आगे है तो हम सुन्नी पहुंचते हैं, फिर आपको अपडेट देते हैं। भाइयों अब हम लोगों की हालत भी ख़राब हो रही है, क्योंकि ये रोड भाई ऐसा रोड है कि बहुत कन्फ्यूजन है इस रोड पे कि रास्ते का पता नहीं लगता कौन सा रास्ता कहाँ जा रहा है। मैं आपको एक सजेशन दे रहा हूँ भाई लोग, कभी भी आप आओ तो वाया सुन्नी धामी अकरी ये होके आप मत आना। बिल्कुल ही बेकार रोड है, बकवास रोड है बिल्कुल। बैंड बजा रखी है इस रोड ने हम लोगों की। पता नहीं कौन सा रास्ता कहाँ जाता है, कुछ नहीं पता इस रोड पे। और इस रोड पे आपको 1-2 व्हीकल ही मिलेंगे पूरे रोड पे, पूरा रोड सुनसान है ये। तो आओ कभी आप तो इस रोड से मत आना, आप नारकंडा होके निकलना, क्योंकि हमारी तो मजबूरी है, क्योंकि नारकंडा कुफरी शिमला बंद है इस समय, क्योंकि वहाँ हो गई है हैवी स्नोफॉल। तो भाई बाइक तो निकल नहीं सकती वहाँ से, तो हम लोग नीचे से होके आ रहे हैं। हमें चंडीगढ़ पहुंचना है। अब देखें हम चंडीगढ़ पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे, सब भगवान भरोसे है। क्योंकि भाई जो मौसम है ना वो हमारा बिल्कुल साथ नहीं रहा, बारिश कंटिन्यू हो ही जा रही है, और भाई जो टेम्परेचर है वो भी गिरता जा रहा है, और सर्दी जो है बढ़ती जा रही है लगातार। तो देखते हैं हम कहाँ तक पहुँचते हैं और आपको अपडेट देंगे। और अभी हम फोकस करते हैं पूरा राइड पे, और फिर आपसे मिलते हैं। भाई एक चीज़ तो माननी पड़ेगी, जो भाई नज़ारे हैं ना भाई वो एकदम अल्टीमेट नज़ारे हैं भाई, लफ्ज़ों से उनको बयान नहीं करा जाता, ऐसे ऐसे नज़ारे हैं भाई। बट जैसे नज़ारे हैं वैसे रोड भी डेंजरस हैं, तो आराम से चलें, आप स्लो चलें और अपना ध्यान रखें। तो हम अब आपको सीधा मिलते हैं होटल में, जो कोई भी होटल लेंगे हम बता देंगे आपको, और जहाँ तक पहुँचेंगे वो भी अपडेट दे देंगे आपको। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा। और नीचे मेरी इंस्टाग्राम आईडी आ रही होगी, उसे जाके आप फॉलो कर लीजिएगा। और भाई जो सब्सक्राइब के नीचे सब्सक्राइब करने का जो घंटे का बटन आता है ना, उसको दबा दबा कर तोड़ देना भाई, क्योंकि अगर बटन नहीं घंटा नहीं दबाओगे आप तो भाई जो आपको है ना मेरी वीडियो की अपडेट नहीं आएगी, तो कुछ नहीं हो पाएगा। तो चलो अब आपसे मिलते हैं हम लोग सीधे होटल में। हेलो अयो और दोस्तों, कैसे हो?
उम्मीदें बढ़िया ही हो गई, हमारी तो बैंड बजी पड़ी है। बैंड बज आज गई का आज। दिन हमारे टूर का सबसे बुरा दिन गया है। हाँ। शिमला और नारकंडा में स्नोफॉल होने की वजह से आज पूरे दिन वहाँ बारिश रूट हुई। बंद हो गया। उसके बाद से हमने किसी से पूछा तो उसने कुछ शॉर्टकट बताया, धामी वामी कोई जगह होते हुए। धामी। उसके बाद बारिश ऐसे शुरू हुई, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही, और इतनी गंदी जगह सुन्नी और धामी। 50 किलोमीटर का रन हमने 3 घंटे में करीब कंप्लीट किया। इतना घटिया रूट है कि पिछवाड़ी की बैंड बज चुकी है। हाँ। मुश्किल हम जब थक गए, जब आलोक थक गया, मैं थक गया, हाथ पैर काम नहीं किए, तब जाके हमने एक ब्रेक लिया 8 बजे करीब। 8 बजे करीब। हाँ, हमारा सारा सामान भीग गया, हम भीग गए, और बड़ी मुश्किल से हमको एक रूम मिला है। केवल यही रूम मिला और रूम नहीं मिला, तो इसलिए हम आज रुके हैं। अभी चंडीगढ़ यहाँ से लगभग 100-110 किलोमीटर दूर है, और आगरा है, उसका भी रूट देखना पड़ेगा कैसे कैसे जाना है। कैसे तो आप सुबह देखते हैं। वैसे कल भी बारिश बता रहा है वेदर रिपोर्ट, और जाना तो है। अभी यहाँ से आगरा करीब 550 किलोमीटर है। तो पहले चंडीगढ़ पहुंचते हैं, फिर चंडीगढ़ के बाद शायद इजी हो जाए हमारे लिए, क्योंकि रूट सीधा मिल जाएगा। लेकिन यहाँ से चंडीगढ़ तक कैसे पहुंचेंगे वी डोंट नो, वो देखते हैं। और आज के ब्लॉग में ज्यादा कुछ नहीं मिलेगा आपको, बस सीधे सीधे रास्ते हैं वही तो देखने को लगी रहे मिलेगा। हमारे, वही देखने को मिलेगा और कुछ नहीं। तो ये देख लो रूम का क्या हाल है भाई, ये देखो भाई, ये देखो, ये लाशें से पड़ी हुई हैं हमारे मोजों की और जूतों की, ये देखो। और ये कपड़े पड़े हुए हैं सबसे, और वो सामने भी पड़ा हुआ है जैकेट वगैरह, देखो दिखाता हूँ। ये देखो जैकेट वगैरह ये पड़ी हुई है हम लोगों की, और ये पड़ा है, ये कपड़े पड़े हैं, और इधर पड़े हैं जूते। ये सब सूखेंगे अब रात में, सब गीला हो गया पूरा। तो फ्रेंड्स चलो आज का दिन यहीं ख़त्म करते हैं हम। गुड नाइट, कल मिलते हैं। कल मिलते हैं, बाय बाय।